सलाम, अस्सलामुअलैकुम। लश्कर भी तुम्हारा है, सरदार भी तुम्हारा है, तुम झूठ को सच लिख दो, अखबार भी तुम्हारा है। खूने मजलूम ज़्यादा नहीं बहने वाला, जुल्म ज़्यादा नहीं सहने वाला, इन अंधेरों का जिगर चीर के नूर आएगा। अगर तुम हो फिरौन तो मूसा भी ज़रूर आएगा, अगर तुम हो फिरौन तो मूसा भी ज़रूर आएगा। सद्याली वक्त आए बातिल के सामने जो झुकाए ना अपना सर, तो समझो उसके जहन का मालिक मूसा है। सच तो यह है सद्याली वक्कार कि हमने अपनी पिछली 7 दहाइयों से अपनी लाशों पर सिर्फ और सिर्फ मातम किया, कभी किसी फिरौन के सामने सर नहीं उठाया। यही वजह है कि मेरा मुल्क पाकिस्तान सुलगने और सिसकने लगा। बस अब बहुत हो चुका, अगर तुम हो फिरौन तो मूसा भी ज़रूर आएगा। सज्जाली वक्कार रास्ता एक ही था मगर हजरत मूसा अलैहि सलाम निकल गए, फिरौन डूब गया। भरोसा रास्ते पर नहीं अल्लाह पर रखो। हक और बातिल की ये जंग आज तक जारी रही। हमारे अंबिया अलैहि सलाम हक और सच का अलमबरदार करते रहे, बातिल के सामने डट गए, कलमाए हक पढ़ते रहे। इबलीस रोता रहा, चीखता चिल्लाता रहा, मजूबा साजी करता रहा, मगर हर बार शिकस्त पाता रहा। क्योंकि अगर तुम हो फिरौन तो मूसा भी ज़रूर आएगा। कोई तो आए जो कसूर के मासूम बच्चों की सिसकियों और ज़यातियों का मदावा बने, कोई तो आए जो पाकिस्तान के बेटे नकीबुल्लाह को इंसाफ दिलाए, कोई तो आए जो ऐसा निज़ाम लेकर आए कि कोई मासूम जैनब जैसे फूल को मसल ना सके, कोई तो आए जो कश्मीर में बहते लहू के एक एक कतरे का हिसाब मांगे, कोई तो आए जो यजीद वक्त को ललकारे, कोई तो आए जो फिरौनियत को ललकारे, कोई तो आए जो अमरीका में कैद आफिया सिद्दीकी को आज़ादी दिलवाए। अगर तुम हो फिरौन तो मूसा भी ज़रूर आएगा। फिरौने वक्त को मिट्टी में मिला देता है, वो खुदा है सरे मगरूर को झुका देता है। अपनी बर्बादी की कुछ फिक्र नहीं है हमको, हम खुदा वाले हैं और इसका यकीन है हमको। इन अंधेरों का जिगर चीर के नूर आएगा, अगर तुम हो फिरौन तो मूसा भी ज़रूर आएगा, अगर तुम हो फिरौन।